تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا. Subscribe to this channel and share among your friends for more religious, knowledge-rich and historic lessons, durus and tafsir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين سورة القصص کی تلاوت چل رہی ہے. گزشتہ آیات میں اللہ رب العزت کی طرف سے کن لوگوں کے لیے ہدایت کے فیصلے ہوتے ہیں اور کون ہدایت سے محروم رہ جاتا ہے اس چیز کو بیان کیا گیا تھا اور مشرکین مکہ کے عناد، ان کی سرکشی، بھولے بھالے سیدھی سادھی عوام کو حق قبول کرنے کی راہ میں رکاوٹ بننا، سرداروں کی طرف سے، کفر کے علمبرداروں کی طرف سے عوام الناس پر زور ڈال کر انہیں کہیں پر روزگار کے نام پر مجبور کر کے، کہیں پر ڈر اور خوف میں مبتلا کر کے، کہیں وطن سے نکال دینے کی دھمکیاں دے کر، اور کہیں پر سامان زندگی سے محروم کر دینے کی دھمکیاں دے کر اپنے حق کے استعمال کے لیے رکاوٹ بننے کا تذکرہ ہوا تھا کہ مشرکین مکہ سرداران عوام الناس کے لیے رکاوٹ بن رہے تھے اسلام کو سمجھنے میں، حق کے قبول کرنے میں. ہر انسان کے لیے جو اپنے اختیار کی آزادی ہے، اپنے اختیار سے پوری آزادی کے ساتھ جس طریقے کو اختیار کرنا چاہے، اپنے لیے جو پسند کرے، اپنے لیے جو مفید فائدہ مند سمجھے اس چیز کو اختیار کر لے، یہ عوام کا اپنا ذاتی حق ہوتا ہے. لیکن مشرکین مکہ نے، سرداران نے عوام الناس کو روکے رکھا، ڈرائے رکھا، اور عوام الناس کا وہی حال تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کو مانتے ہیں کہ آپ سچ ہے، آپ کا پیغام حق ہے، آپ جو تعلیم لے کر آئے ہیں وہ سب سچ ہے، لیکن اگر ہم آپ کی بات مان لیں تو ہم زمین سے اچک لیے جائیں، ہمیں یہاں سے ہٹا دیا جائے، ہمیں ملک بدر کر دیا جائے، ہمیں ضلع وطن کر کے ہمارا ساز و سامان ہم سے چھین لیا جائے،
इस डर से हम आपकी बात नहीं मान रहे। तो सरदारों ने डरा कर रखा था और आवाम डरी हुई थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगली आयात के अंदर दोनों का मंजर रखा। पहले तो गुज़िश्ता दर्स में वो बात हो गई थी जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन डरे हुए लोगों से कहा था कि तुम्हें अल्लाह की नाफरमानी से डरना चाहिए था, तुम ईमान से डर रहे हो, कुफ्र से डरना चाहिए था। उस खालिक कायनात, उस रब जुलजलाल, इस सारे कायनात के अकेले तने तना मालिक, जिसके कब्जे में, जिसके इख्तियार में सब कुछ है और कोई उसके इख्तियार में उसका शरीक नहीं, उस रब की पकड़ से डरना चाहिए था। तो तुम उस रब की इताअत से डर रहे हो, ये कैसा तरीका तुमने इख्तियार कर रखा है। आगे उन सरदारान का तज़किरा हो रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कौन से लोगों पर हलाकत नाजिल होती है और कौन हलाकत से महफूज रहते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुशरिकीन मक्का, जो कुरान करीम के अव्वलीन मुखातबीन, सहाबा किराम जिन्होंने कबूल किया और मुशरिकीन मक्का जिन्होंने कबूल नहीं किया, हजरत अंसार जो मदीने में इस्लाम के और कुरान अहकामात के मान लेने वाले, कबूल कर लेने वाले, और वहाँ के मुशरिकीन और मुनाफिकीन और यहूद, ये पहले कुरान के इनकार करने वाले, कुरानी तालीमात से मुंह फेरने वाले, राह हक के कबूल करने में रुकावट बनने वाले, इन लोगों का तज़किरा करके क़यामत तक आने वाले फरमाबरदारों और नाफरमानों के लिए अहकामात नाजिल करते हैं। कुरान मजीद जैसे 1450 साल पहले अपने अव्वलीन मुखातबीन के लिए कामिल व मुकम्मल हिदायत का सामान रखता था, ऐसे ही हर ज़माने में अपने मानने वालों के लिए और इनकार करने वालों के लिए, दोनों के लिए बराबर अहकामात रखता है। जो हुक्म उस ज़माने के नाफरमानों के लिए था, आज के नाफरमानों के लिए वही हुक्म है। जो तालीमात उस ज़माने के फरमाबरदारों के लिए थी, वही तालीमात आज के फरमाबरदारों के लिए भी है और क़यामत तक ये सिलसिला रहेगा। आज के अहकामात में कोई तब्दीली नहीं है, बस मसला ये है कि क़ुरान पर, उसके अहकामात पर उस ज़माने में अमल होता था, आज हमने क़ुरान के अहकामात पर अमल को छोड़ दिया है। क़ुरान के उन अहकामात पर हमारा अमल है जो हमारे रिवाज में है, जिसकी हमारे यहाँ आदत है, चलन है, नमाज पढ़ने की आदत है, अब्बा पढ़ते रहे हैं, दादा पढ़ते रहे हैं, घर में औरतें पढ़ रही है, अब मैं भी नमाजी रहकर क्या करूं, लिहाजा पढ़ रहे हैं नमाज कुरान का हुक्म समझकर, इस्लाम की तालीम समझकर। जैसे उस ज़माने में सहाबा के लिए कुरान ने नमाज को फ़र्ज किया, वैसे हम कुरान से नमाज को फ़र्ज समझकर नहीं पढ़ रहे, बस इसलिए पढ़ रहे हैं कि हमारे यहाँ निज़ाम है, हमारे यहाँ तरीक़ा है। बात समझ में आती है कि जिनके यहाँ तरीक़ा नहीं है, जिनके यहाँ दादा हजरत भी सिर्फ जुमा की नमाज को जाते हैं, तो पोते कौन सी 5 नमाजें पढ़ेंगे और औरतें कौन सी नमाज से लगेंगी। तो जो पढ़ रहे हैं वो इसलिए पढ़ रहे हैं कि उनके यहाँ रिवाज है, और जो नहीं पढ़ रहे हैं इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं कि उनके पास रिवाज नहीं है। अगर कुरान का हुक्म समझकर पढ़ते जैसे सहाबा पढ़ते थे कुरान का हुक्म मिलने की वजह से, तो फिर कुरान के दूसरे अहकामात को भी सुनते, दूसरे अहकामात भी मानते, दूसरी चीज़ों को भी अपनाते, अपने ऊपर नाफिज करते। गरज ये कि कुरान करीम के तालिब इल्म को दरस कुरान की महफिल में आने वाले कुरान के सामेईन के लिए तो ज़रूरी है कि ये इस्लाम पर इसलिए अमल करे कि अल्लाह का हुक्म है, इसलिए ना करे कि हमारे अब्बा जान करते थे, हमारे ख़ानदान का तरीक़ा है, और हमारे यहाँ कभी किसी ने नमाज नहीं छोड़ी है, इसलिए नहीं छोड़ पढ़ना है। नमाज इसलिए पढ़ना है कि कुरान ने हमें बयान किया है, कुरान हमें यह हुक्म दे रहा है। जब हम इस तरह से हर हुक्म को अपनी ज़िंदगी में इस तरह से दाखिल करेंगे कि हमारे रब की ये हमारी मर्ज़ी है और हमें कुरान से मिला है, तो फिर सारे अहकामात को लेंगे, सब चीज़ें अपनाने की कोशिश करेंगे। गरज़ ये कि
उस जमाने के फरमाबरदारों के लिए कुछ अहकामात थे, तो उस जमाने के नाफरमानों का भी तज़किरा था, तो आज के नाफरमानों का भी तज़किरा है। कुरान कहता है वकम अहलकना मिन क़रियतिन बतरत मईशतहा फतिल्का मसाकिनुहुम लम तुज़्कम मिन बादिहिम इल्ला क़लीला वकुन्ना नहनुल वारिसीन। ए मुशरिकीन मक्का, तुम मुल्क शाम से तिजारत के काफलों पे जाते और वापस आते हुए आदो समूद के खंडरात को देखते हो कि अल्लाह ने अपने नाफरमानों का क्या अंजाम किया। वहाँ अब कोई रहता नहीं है, अगर ठहरता भी है तो थोड़े वक्त के लिए, बस सफ़र की थकन से सुस्ताने के लिए या फिर वहाँ से इबरत हासिल करने के लिए, इसके अलावा कोई रहता नहीं है वहाँ। ऐसी वहशत, ऐसी हैबतदारी हो गई है। अगर तुम्हें तुम्हारे ठिकानों ही का अंदेशा है कि तुम्हारे घर तुमसे छीन लिए जाएंगे, तो देखो तुमसे पहले नाफरमानों के घर कैसे छीने गए। ऐसे छीने गए कि कोई रहता भी नहीं है। ऐसी इबरतनाक जमीन और इलाका बना दिया कि कोई वहां क्याम को पसंद नहीं करता है। तो किसी के लिए कोई जमीन कोई घर हमेशा नहीं रहा है। अगर तुम ईमान कबूल कर लो तो तुम्हें डर लगा हुआ है कि तुमसे जमीनात छीन ली जाएंगी, तुमसे तुम्हारा मकान छीन लिया जाएगा, तो ईमान ना कबूल करने के नतीजे में अल्लाह छीन लेगा। अल्लाह की मानोगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कामयाबी देगा, फतह और नुसरत देगा। एक वक्त आना है इस घर को तो छोड़ना है, इससे उम्दा घर अता करेगा। लेकिन नहीं मानोगे तो अल्लाह मौत पर तो छीन ही लेगा। अजाब ना भी आए दुनिया में तो मौत पर तो छीन ही लिया जाएगा, लेकिन फिर हमेशा के लिए छीन लिया जाएगा और जहन्नम ठिकाना होगा। लिहाजा ये मत सोचो कि दाने पर मुसीबत आ जाएंगी और मकान पर मुसीबत आ जाएंगी और दुनिया के साजो सामान और नेमतें और जिंदगी की आराइश और आराम छीन लिया जाएगा। ये देखो कि हमारे रब का हमसे क्या मुतालबा है, कहीं हम अपने रब को नाराज करने वाले तो नहीं बन रहे। कुरान मजीद ने कहा ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रब वमा कान रब्बुका मुहलिकल कुरा, बस्तियों को तबाह बर्बाद नहीं करता, हत्ता यबअसा फी उम्मिहा रसूला, यहां तक के उन बस्तियों में बड़े शहर में बड़ी बस्ती में किसी डराने वाले को न भेजते। हत्ता यबअसा फी उम्मिहा रसूला, हमारे रसूल बड़े शहरों में आकर हमारी आयतें सुनाते हैं, कुरान उनके सामने बयान करते हैं, ईमान की तलकीन करते हैं, अल्लाह की नाफरमानी पर अजाब से डराते हैं। बड़े शहर में नबी की दावत पहुंच गई, पैगाम पहुंच गया। अब छोटे शहर और देहात और बस्तियां, ये सब बड़े बड़े शहरों के मातहत होते हैं, तहजीब व तमद्दुन में, तालीम व तरबियत में और ज़रूरियात ज़िंदगी के सामान में, हर चीज़ में छोटे देहात और शहर बड़े बड़े शहरों के मातहत होते हैं। लिहाजा अंबिया और रसूल हर छोटे शहर और कस्बे में नहीं जाते, ये बड़े बड़े शहरों की तरफ आते हैं और वहाँ पैगाम पहुँचा देते हैं। जब बड़े शहरों के लोगों तक बात पहुंच गई, जिसने कबूल कर लिया कर लिया, जिसने नहीं किया और इनकार कर दिया, तो अजाब की एक वजह यह हुई कि अल्लाह ने रसूल भेज दिया, और अजाब की दूसरी वजह यह हो गई कि लोगों ने इनकार कर दिया। जैसे ही लोग गुमराह हुए, इल्ला वाहलुहा जालिमून, बस्ती वाले गुनहगार रहे, नबी का हुक्म नहीं माना, नबी की तालीम नहीं मानी, अब अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ से अजाब आता है। दो चीज़ें हैं अजाब की वजह, एक ये कि नबी आ गए दावत पहुँच गई, और दूसरे ये कि दावत पहुँचने के बाद भी गुनाह करते रहे। जब ये दो चीज़ें मुकम्मल हो जाती है तो हुज्जत तमाम हो जाती है, दावत पहुँच गई और दावत के बाद भी जराइम जारी रहे, तब अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ से अजाब नाजिल हो जाता है। कुरान मजीद कह रहा है कि बड़े शहर में अंबिया और रसूल मबूस होते हैं, और सबसे बड़ा शहर जिसे उम्मुल कुरा कहते हैं, जहाँ से ज़मीन की इब्तिदा हुई है, मक्कतुल मुकर्रमा,
शहरों में सबसे बड़ा शहर अजमत के एतबार से, मर्तबे के एतबार से, जमीन पर और तमाम शहरों में तासीर के एतबार से सबसे बड़ा शहर मक्कतुल मुकर्रमा। लिहाजा अल्लाह ने सबसे बड़े शहर में सबसे बड़ा नबी भेज दिया कि सबसे बड़े नबी ने वहाँ पर दावत पहुँचा दी। और हर ज़माने में बड़े बड़े शहरों में जब दावत पहुँचा दी जाए और बड़े बड़े शहरों के सरबराहों तक, मालदार लोगों तक, असर और रसूख वाले बासर लोगों तक, सियासी असर वाले, समाजी असर वाले, तमद्दुनी और तालीमी असर वाले और तिजारत के एतबार से, माली एतबार से असर अंदाज होने वाले जिम्मेदारों तक जब दावत पहुंच गई तो दावत मुकम्मल हो गई। अब इसके बाद अगर गुनाह जारी रहेगा तो अल्लाह की पकड़ आ जाएगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब आ जाएगा। हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, शेखुल इस्लाम मुफ्ती आज़म दामत बरकातुहुमुल आलिया ने दरस तिर्मिज़ी, तिर्मिज़ी शरीफ के दरस में ख़ास तौर से इस मज़मून को बयान किया और वजाहत दी है कि मौजूदा ज़माने में दुनिया के मुल्कों के बड़े बड़े शहरों में बड़े बड़े वहाँ के असर और रसूख वाले लोगों तक इस्लाम की दावत पहुँच चुकी है, खतो किताबत के ज़रिए पहुंच चुकी है, किताबें पहुंचा कर पहुंच चुकी है। इसी तरह से हर वो तरीक़ा जो इल्म के हासिल करने का, जो तहकीक करने का, जो हक़ की तलाश और जस्तजू का हो सकता था, हर अंदाज से दावत बड़े शहर के ज़िम्मेदारों तक और मुअस्सिर होने वाले लोगों पर असर डालने वाले लोगों तक दावत पहुँच चुकी है। जब उन तक दावत पहुंच चुकी है तो हुज्जत तमाम हो चुकी है। मुफ्ती साहब का फतवा है कि इत्माम हुज्जत हो चुकी है। अब अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब बनकर दुनिया के किसी मुल्क के किसी शहर किसी खित्ते पर, वहां के नाफरमानों पर, वहां के मुआनिदीन और सरकशों पर अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब बनकर मुसलमानों की फौज टूट पड़े तो ये हमला जायज होगा। जैसे हमले के बारे में इस्लामी जिहाद के हमले के बारे में उसूल होता है कि पहले दावत दी जाती है, दावत कबूल ना करने के नतीजे में जिजिये का मुतालबा होता है और जिजिया भी कबूल ना करे तो फिर मुकाबला होता है। इस तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में शुरू से यही तरतीब रही। अब दुनिया भर के अंदर सारी ज़मीन के ऊपर लोग बहुत तेज़ी के साथ फैल गए हैं, दुनिया का नक्शा नहायत वसी हो चुका है। लिहाजा मौजूदा ज़माने में नए नए ज़रा इबलाग और नए नए आलात और तरीक़े ये सब इस अंदाज से है और लोग तरक्की की राहों पर लगे हुए हैं। लिहाजा मुफ्ती साहब ने फरमाया कि मौजूदा ज़माने के एतबार से ये फतवा है कि इत्माम हुज्जत हो चुकी है। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माजी की कौमों के लिए तो ये तरतीब रखी थी कि वहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी के बाद, रसूल की दावत पहुँच जाने के बाद भी जब नाफरमानी होती थी तब अजाब नाजिल होता था। अब भी वही मामला है कि हुज्जत पूरी हो चुकी है और अगर लोग जुल्म नहीं छोड़ रहे, लोग सरकशी नहीं छोड़ रहे, लोग ज़मीन पर जुल्म बराबर जारी रखे हुए हैं तो किसी मुल्क के किसी सरजमीन के किसी खित्ते के सच्चे मुसलमानों के लिए इस्लाम की तरफ से पूरी इजाज़त है कि वो वहाँ के जालिमों को उनके जुल्म का मज़ा चखाए। अगर वो उनके जुल्म को तोड़ने के लिए इकदाम करेंगे तो उनका इकदाम इस्लामी एतबार से जुर्म नहीं होगा बल्कि उनका ये इकदाम ऐन इंसाफ होगा, शरीयत इसकी इजाज़त देती है। साफ लफ्ज़ों में अगर किसी इस्लामी रियासत और ममलकत से किसी मुल्क के जालिमों पर अगर जिहाद का इकदाम कर दिया जाए तो उनके लिए बिल्कुल जायज़ है। इस अंदाज से कुरान मजीद की आयत मुबारका ने उसूल हमें दिया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अजाब उन लोगों पर आता है जहां दावत पहुंच गई और फिर वहां जुल्म बराबर जारी है। लिहाजा दावत पहुंच चुकी है और जुल्म जारी है तो फिर वहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब
नाजिल होता है और नाजिल होना चाहिए ताकि मजलूम चैन का सांस ले सके, सर उठाकर जी सके, हर शख्स को उसकी मेहनत का पूरा सिला मिले। वमा उतीतुम मिन शैइन फमताउल हयाति दुनिया वज़ीनतुहा। अल्लाह रब्बुल इज्जत उन लोगों से कह रहे हैं जो अपनी दुनिया के ऐशो आराम के छिन जाने के डर से हक को कबूल नहीं कर रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनसे फरमा रहे हैं कि अरे तुम्हें जो कुछ दिया गया है ये दुनिया के इस्तेमाल की चीज़ और ये दुनिया की ज़ेबो ज़ीनत, इसके अलावा और कुछ नहीं। तुम्हें जो दुनिया में दिया गया है जिसके छिन जाने का तुम्हें डर है, ईमान कबूल कर लेने पर ज़िंदगी का साजो सामान छिन जाएगा, कुफ्र की मुखालफत पर ऐशो आराम के नक्शे छिन जाएंगे, सच बोलने पर माल की रेल पेल टूट जाएंगी, ईमानदारी इख्तियार करने पर एक्स्ट्रा इनकम रुक जाएंगी, बेईमानी के इख्तियार करने पर, बेईमानी का साथ देने पर सेविंग हो रही है और ईमानदारी पर सिर्फ ज़रूरत पूरी हो रही है, तो फिर अपने बच्चों के लिए कैसे इंतज़ाम किया जाए, इनके लिए कैसा, इनके मुस्तकबिल के लिए माल पैसा जमा किया जाए। लिहाजा जो ये दुनिया के पैसे के लिए और दुनिया के नक्शों के लिए, यहाँ के आर्जी साजो सामान के लिए हक की मुखालफत कर रहे हैं, याद रखो वमा उतीतुम मिन शैइन फमताउल हयाति दुनिया वज़ीनतुहा। एक मुल्क की इकोनॉमिक पर, यहाँ के एजुकेशन पर, यहाँ की एग्रीकल्चर पर, यहाँ की निज़ाम तिजारत पर, मामलात पर, यहाँ की सियासत पर कब्ज़ा करने के लिए, गलबा पाने के लिए, यहाँ अपनी मर्जी के फैसले और अहकामात नाफिज करने के लिए ये तवील अरसे से मेहनत कर रहे हैं। दुनिया के ऐशो आराम और यहाँ की इज्जत और यहाँ की कुर्सी और यहाँ की वजाहत हासिल करने के लिए हर तरह की धोखेबाजी का सहारा लिया जा रहा है। ये सब क्या है? ये मुल्क और ये इसकी गद्दी और ये इसकी कुर्सी और ये हर शख्स की मेहनत पर नाजायज कब्जा। एक मेहनत और मशक्क़त के साथ हलाल माल कमाने वाले के माल को तो ब्लैक मनी बना दिया। सुबह से लेकर शाम तक ना गर्मी की परवाह, ना दिसंबर की सख्त सर्दी का एहसास, सब कुछ छोड़कर खुले आसमान के नीचे अपने सादे सीधे कपड़ों के साथ मेहनत और मशक्क़त करने वाले किसान की मेहनत और मशक्क़त और उसके पसीने की कमाई पर नाजायज हाथ डाल दिया गया। इस माल पर और इसे हासिल करने और इसे अपने कब्जे में रखने के लिए एक ज़माने से तवील मेहनत के साथ में ये लोग यहाँ तक पहुँचे और अब वो देख रहे हैं कि उनका ख्वाब शर्मिंदे ताबीर होने वाला है और अब अकेले बग़ैर किसी अपोजिशन के वन साइड इनकी सल्तनत, इनकी हुकूमत और इनका इख्तदार कायम हो जाए। ये क्या है? फमताउल हयाति दुनिया, ये दुनिया की ज़िंदगी का एक इस्तेमाल का सामान है, वज़ीनत हुआ और इसकी सिर्फ चमक दमक है। वमा इंदल्लाहि खैरुन वअबका, और अल्लाह के पास जो है वो बेहतर है, अल्लाह के पास जो है वो बाकी रहने वाला है। ये दुनिया ये धोखे का सामान, ये दुनिया ये मताए गुरूर, ये कुर्सी का धोखा जो किसी के लाशे पर खड़ी हुई है, जिसके कदमों का ये हाल है कि इंतहाई कमज़ोर है। अगर दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनके गुरूर को नहीं तोड़ा तो मौत पर तो टूटना ही है। अच्छे अच्छों के गुरूर टूटे हैं, मौत पर तो गुरूर टूट ही जाता है, उसके बाद क्या होगा? ये दुनिया की जिंदगी का सामान है, मता कुरान मजीद ने कहा है। इससे पहले मता की तशरीह में गुफ्तगु हुई थी कि अरबों के यहाँ लफ्ज़ मता इस्तेमाल किया जाता है उस कपड़े के लिए जो कपड़ा खाना पकाने के वक्त में चूल्हे के पास, किचन टेबल पर तेल और सालन और पानी गिर जाने के बाद उसे पोंछने के लिए रखा जाता है। वो बेहैसियत कपड़ा जो किसी काम में नहीं आता है, वो सिर्फ वहीं रखा जाता है और उस तेल को और वो जो दूध उबल कर नीचे गिर गया है उसे रोकने के लिए जो मैला बेहैसियत कपड़ा रखा जाता है, उस कपड़े के अंदर कभी
गोश्त की बू पैदा हो जाती है उसका पानी उबलने की वजह से, तो कभी दाल की बू पैदा हो जाती है। उसकी अपनी कोई पहचान नहीं है, उसका अपना कोई मकसद, उसकी अपनी कोई शनाख्त नहीं है। बस ऐसे बेहैसियत कपड़े को अरब मता कहते थे। कुरान मजीद ने दुनिया की इस कुर्सी को, इस सल्तनत को, इस ओहदे को, इस वजाहत को, इस माल को, इन सारी चीज़ों को लफ्ज़ मता से ताबीर किया है। फमताउल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी की ये एक मता है, एक सामान है, एक इस्तेमाल की चीज़ है। वह जीनत हुआ और कुछ इसकी चमक दमक है और इसे ख़त्म हो जाना है। ये बेहसियत है, ये बेवफा है। किससे दिल लगा कर हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज करने चले हैं? कैसा अजीब सौदा है ये दुनिया, जो नफ़रतों से भरी हुई है, जो कीने और हसद से भरी हुई है। यहाँ की वफा ऐसी बेवफा है और ऐसी कमज़ोर है कि किसी एक बहकावे से और कान में पड़ जाने वाली एक अधूरी खबर से सारी वफाएँ ख़त्म हो जाती है। ज़िंदगी की सारी मेहनतें और मशक्क़तें और सारी वफाएँ भुला दी जाती है। इस बेवफा, इस नफ़रत और कदूरत से भरी हुई ज़िंदगी की खातिर ऐसे कामिल और मुकम्मल और जामे और मुनज़्ज़म ऐशो आराम को छोड़ देना, दुनिया के बेवफाओं के लिए अपने रब से बेवफाई कर जाना, कैसी बेवकूफाना और कैसी बेखबरी की एक डीलिंग है और एक कैसा अजीब और गरीब मामला है कि इंसान इस फना हो जाने वाली दुनिया के लिए उस हमेशा बाकी रहने वाली आखिरत का सौदा कर रहा है, उसे छोड़ दे रहा है, उसका नुकसान कर बैठ रहा है। अल्लाह कह रहे हैं वमा इंदल्लाहि खैरुन वअबका, याद रखो जो अल्लाह के पास है, जो अल्लाह के कब्जे में है, जो तुमने अल्लाह के पास पहुंचा दिया है वो सबसे बेहतर है। जो वहां मिलने वाला है वही बाकी रहने वाला है, बाकी सबको फना है। अफला ताकिलून, क्या तुम समझ नहीं रखते हो? क्या बात तुम्हारी समझ में नहीं आ रही है? अफमा वादना हुआदन हसना, कुरान मजीद ने मिसाल बयान की, कंपेयर किया है। अफमा वादना हुआदन हसना फहुवा लाकीह कमम मत्तअनाहु मताअल हयातिद दुनिया थुम्मा हुवा यौमल क़ियामति मिनल मुहज़रीन। ऐ मुखातब, कुरान के मुखातब, जरा गौर कर, क्या वो शख्स जिससे हमने अच्छा वादा किया है, एक वो शख्स जिससे हमने अच्छा वादा किया है और वो वादा पूरा होकर रहेगा, जन्नत सबसे अच्छी चीज, ऐसी खूबसूरत चीज जिसका बनाने वाला रब जुलजलाल खुद उसकी तारीफ कर रहा है, ऐसी उम्दा जन्नत का उम्दा वादा, खूबसूरत वादा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किया। और अल्लाह वो जात है जो वादा खिलाफ नहीं है। जिस शख्स से अल्लाह ने जन्नत का वादा किया और वादा पूरा होकर रहेगा, वो नेमत और वो वादा उसे मिलकर रहेगा, क्या वो शख्स उस शख्स के जैसा हो सकता है जिसे हमने दुनिया का सामान दे दिया? कमम मत्ता ना हो मता अल हयात दुनिया, ये दुनियावी जिंदगी का मता दे दिया। सुम्मा हुआ यौम अल क़ियामत मिन अल मुहज़रीन, फिर क़ियामत के दिन वो कैद होकर लाया जाएगा। दो लोग हैं, एक वो जिससे जन्नत का वादा और वो यकीनन पूरा होगा, और एक वो जिसे दुनिया में कुछ सामान दे दिया गया और मरते ही कैदी बनकर आ गया है। दोनों बराबर नहीं हो सकते, मोमिन और काफिर बराबर नहीं हो सकते, नाफरमान और फरमा बरदार बराबर नहीं हो सकते। एक वो शख्स जिसने कुर्बानी दी अपने रब के हुक्म की वजह से, और एक वो जिसने अपने मन की सुनकर ख्वाहिशात नफसानी की पैरवी कर ली। दोनों कैसे बराबर हो सकते? एक वो जिसने दुनिया की बेहैसियत मता को तरजीह दी, और एक वो जिसने इसकी कुर्बानी देकर रब के वादे को अपना लिया। दोनों बराबर नहीं हो सकते। कैसी सूरत हाल है? एक वो शख्स है जो सोया, आंख बंद होते ही उसने देखा कि बादशाहत की कुर्सी पर बैठा हुआ है और हीरे जवाहरात से सजा हुआ जड़ा हुआ ताज उसके सर पर है और हूर और गिलमान उसके अतराफ में है और सब्ज़ और मुरगन और फल और फ्रूट और बागात और उसका महल सब कुछ नजर आ रहा है और यहाँ से वहाँ तक हशम और कदम है और उसके खादिम और उसके खिदमत गुजार सब के सब रुके हुए हैं। और अचानक आंख खुली तो देखा कि पुलिस वाले हथकड़ियां लिए हुए गिरफ्तारी के वारंट के साथ और उम्र कैद की सजा लेकर पहुंच गए।
और उसके हाथ में हथकड़ियां बांधी और उसे लेकर चले गए और मौत तक उसे कैद खाने में रहना पड़ा। क्या उस कैद खाने में, उस हथकड़ियों में और उस मोटे झूठे खाने और लिबास में उसे वो ख्वाब की जन्नत याद आएंगी? वो झूठी बादशाहत उसे कोई तसल्ली देंगी जो ख्वाब में देखा था? बस ऐसा ही हाल है कि दुनिया के अंदर ये सल्तनत का धोखा, ये हुकूमत का धोखा, ये यहाँ के मालो मता का धोखा, ये यहाँ की सियासत पर कब्जे का धोखा, ये यहाँ के मुआमलात पर और यहाँ के माल पर और यहाँ के एजुकेशन पर, यहाँ के सारे मुआमलात पर कब्जे का धोखा, जैसे ही आप खुलेंगी सब खत्म हो जाएगा, सब खुल जाएगा, सब समझ में आ जाएगा और ऐसी हौलनाक, ऐसी हैबतनाक पकड़ होंगी कि जिसमें मौत नहीं है तो दोनों कैसे बराबर हो सकते हैं? जिसने अपनी ख्वाहिशात को दबा दिया और रब को राजी कर दिया, और एक वो जिसने ख्वाहिशात की पैरवी करके रब को नाराज कर दिया, अब वो कयामत के दिन कैद होकर पकड़ा जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे, यौम युनादीहिम फयकूल, उस दिन उन्हें आवाज देंगे और कहेंगे, ऐन शुरकाई अल्लज़ीना कुंतुम तज़उमून, कहां है मेरे वो शुरका जिन्हें तुमने घर रखा था, जिनका तुम्हें दावा था कि वो मेरे शुरका है, मेरी नाफरमानी करके जिसके तुमने राजी किया था, जिसकी इताअत की थी, अब कहां है वो? झूठे माबूदान कहां है? वो शैतान जिसके बहकावे में तुम आ गए थे वो कहां है? तुम्हारे कुफर के सरगना और सरदार जिन्होंने तुम्हें कुफर पर डाल रखा था, और दुनिया की जाहिरी चमक दमक और यहाँ की फना हो जाने वाली ताकत और गलबे का तुम्हें धोखा दिया था, वो कहाँ है? कुरान करीम में अल्लाह ने मजाक के तौर पर बयान फरमाया है, उनका मजाक उड़ाने के लिए अल्लाह कहेंगे, शुरका ई, मेरे शुरका, इनकी क्या हैसियत के ये अल्लाह के शरीक बने? लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके इस्तेहजा के लिए कह रहे हैं कि कहाँ गए वो मेरे शुरका जिनको तुमने तरजीह दिया था और मुझे छोड़ दिया था? कोई नजर नहीं आएगा, आवाज दो, उनसे कहा जाएगा, आवाज दो उन्हें। قال الذين حق عليهم القول, कुरान मजीद कह रहा है जिन पर बात साबित हो गई है कि वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी है, वो जहन्नमी सरदार कहेंगे, रब्बना हाउला الذين غوينا, ऐ हमारे रब, हमने इन्हें गुमराह किया था। सवाल किससे हो रहा है? सवाल अवामुन्नास से हो रहा है कि तुम्हारे सरदार लोग कहाँ हैं जिनके बहकावे में आकर तुमने हमारी नाफरमानी की थी? और अवाम जवाब नहीं दे रही है, सरदार जवाब देने लग गए हैं। उन्हें पता है कि मुजरिम तो हम ही हैं, हमें ही जवाब देना है। आगे बढ़े कर कहने लगे कि हम ही ने इन्हें गुमराह किया था, और हमारी गुमराही कैसी थी? अगवैना हम कमा अगवैना, जैसे हम गुमराह हुए वैसे ही हमने गुमराह कर दिया, बेखबरी में गुमराह हुए थे, और बस अपनी गुमराही की इंतहा उस वक्त हुई जब हमने दूसरों को भी गुमराह करना शुरू किया। खुद भी जालिम थे, दूसरों को भी जुल्म पर डाल दिया, खुद भी काफिर थे, दूसरों को भी कुफर पर डाला, दूसरों को भी राय हक के कबूल करने से रुकावट बने रहे। लेकिन ये लोग बेगुनाह और जुर्म से बरी नहीं हो सकते, इसलिए कि हम अगर गुनहगार है कि हमने इन्हें बहकाया था तो हमें अपने जुर्म का एतराफ है, लेकिन हमने इन्हें पकड़ कर तो नहीं डाला था गुमराही पर। शैतान कहेगा, कुरान मजीद ने कहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ शैतान कहेगा, अल्लाह मैंने तो सिर्फ इनसे झूठे वादे किए थे, एक वादा मैंने किया था जो झूठा था, एक वादा रसूलों ने किया था जो सच्चा था, इन्होंने रसूलों के वादे को झुठलाकर मेरे वादे को कबूल कर लिया जबकि मेरा वादा झूठा था। इन्होंने अपने इख्तियार से ख्वाहिशात नफसानी की पैरवी करते हुए मेरी इताअत की। तबर्रअना इलैका मा कानू इय्याना याबुदून, आज आपके सामने हम बरात का ऐलान कर रहे हैं कि हमने नहीं कहा था इनसे कि हमारी इबादत करो, हमने नहीं कहा था इनसे कि हमारी इताअत करो, हमने नहीं कहा था इनसे कि हमारी तरह जुल्म की राह पर चलो, हमने तो सिर्फ रास्ता दिखाया था, पकड़ कर इन्हें नहीं लाया था अपने राह पर। मा कानू इय्याना याबुदून, ये हमारी इबादत नहीं करते थे, ये तो अपने ख्वाहिशात की इबादत करते थे। इस तरह से मैदान महशर में वो सारे कुफर के सरगना, वो कुफर के अलम्बरदार और उन सबका अलम्बरदार शैतान
ये सब के सब बरात का ऐलान कर देंगे और उनमें जो नेकोकार होंगे, जिन नेक लोगों को इन्होंने अपना माबूद बना रखा था, जैसे ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहि सलाम को माबूद बना लिया था, ईसा अलैहि सलाम तो अल्लाह के हवाले कर देंगे कि अल्लाह आप जानते हैं जब तक मैं उनके बीच में रहा ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन मेरे जाने के बाद जब उन्होंने मेरी इबादत शुरू कर दी, मैंने तो ऐसा हुक्म नहीं दिया था, मैं इनसे बरात का ऐलान करता हूं। तो नेक बंदे भी बरात का ऐलान कर देंगे, उनके कुफर के सरगना भी बरात का ऐलान कर देंगे, शैतान भी कह देगा कि मैंने इन्हें अपनी इबादत का हुक्म नहीं दिया था। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत कहेंगे उदउ शुराकाकुम, अपने शरीकों को जवाब दो, फदाउहुम, वो उनको पुकारेंगे, फलम यस्तजीबू लहुम, उन्हें कोई जवाब नहीं मिलेगा, वराउल अजाब, वो अजाब को देख लेंगे, अजाब जब सामने होगा तो कैफियत ये होगी कि उनकी जबान गुंग हो जाएंगी और कहेंगे लव अन्नहुम कानू यहतदून, काश के हम हिदायत पर होते, काश के हम राय हक को कबूल कर चुके होते, काश के हम सही रास्ते पर होते। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत के सवालात जारी रहेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे तुम्हें तुम्हारी अक्ल से राय हिदायत को कबूल कर लेना चाहिए था, तुमने कबूल नहीं किया, ठीक है हमारे रसूल आए थे, हमारा पैगाम आया था, उसका तुमने क्या जवाब दिया। वयौमा युनादीहिम, अल्लाह उस दिन उन्हें पुकार कर कहेगा माज़ा अजबतुमुल मुरसलीन, तुमने हमारे रसूलों को क्या जवाब दिया था, अब तो कोई जवाब नहीं बनेगा, खामोशी हो जाएगी, फहुम ला यतसालून, उनका यह हाल होगा कि वो एक दूसरे से भी पूछ नहीं रहे होंगे, जैसे दो मुजरिम होते हैं जब पकड़े जाते हैं तो एक दूसरे से बात करते हैं, वहां यह हाल होगा कि मुजरिम आपस में भी एक दूसरे से सवाल नहीं करेंगे। कुरान मजीद ने कह दिया कि वहां के जुर्म से, वहां के गुनाह से और अल्लाह की अदालत में मुजरिम और कैदी बनकर खड़े होने से अगर बचना है तो तौबा करना होगा, फाम्मा मंताब, बस जो तौबा कर ले, ईमान ले आए, नेक अमाल करे, उसे उम्मीद रखना चाहिए कि वो कामयाब हो जाए, उसे अब मायूस होने की जरूरत नहीं है, उसे उम्मीद रखनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत शायद उसे कामयाब कर दे। यानी ये नहीं कह रहे अल्लाह के तौबा कर लिए तो अब अल्लाह मजबूर हो गए माफ करने पर, अल्लाह रब्बुल इज्जत अहकमुल हकीमीन, वो शहंशाहों का शहंशाह कह रहा है कि तौबा करो, ईमान ले आओ, फिर उम्मीद रखो, फिर तुम उम्मीद रख सकते हो कि तुम्हें कामयाबी मिल जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने फजल ही से ये बात बयान की है कि ठीक है तौबा के बाद तुम्हें कामयाबी की उम्मीद रखनी चाहिए, अल्लाह चाहे तो माफ कर दे, बस ईमान ले आना और नेक अमाल करना जरूरी होगा। लिहाजा कुफर पर और सरकशी पर और तुगयानी पर डट जाने वाले, अड़ जाने वाले लोगों तक ये बात पहुंचा देनी चाहिए और दुनिया के इस फना हो जाने वाले बेहैसियत धोखे से, धोखे में मुबतला लोगों तक ये बात पहुंच जानी चाहिए कि ये दुनिया बहुत जल्द फना होने वाली है और उस दारुल बका की तरफ तुम्हें जाना है, अपने रब के सामने खड़े होना है और वहां फरमाबरदारी के नतीजे में हमेशा की कामयाबी और नाफरमानी के नतीजे में हमेशा की नाकामी का नतीजा मिलेगा। लिहाजा फरमाबरदारी पर आ जाओ, तौबा करो अपने कुफर से, अपने शिर्क से, अपने जुल्म से, अपनी बदउनवानी से, अपने नाजायज तसल्लुत से तौबा करो, ईमान ले आओ, नेक अमाल करो, फिर अल्लाह से उम्मीद रखो कि अल्लाह तुम्हें कामयाब व बामुराद कर दे, दुनिया में भी कामयाब हो जाओ और वहां भी कामयाब हो जाओ। हमारे मुल्क के सरबराहों के सामने साफ ऐलान हो जाना चाहिए, जैसे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरदारान कुरैश को दावत दी थी कि कलिमतुन तकूलूनहा तमलिकूना बिहल अरब वल अजम, मैं एक ऐसा कलिमा तुम्हारे पास लेकर आया हूं कि अगर तुम उसे कबूल कर लो और कलिमे को पढ़ लो तो तुम्हें कुरैश की सरदारी चाहिए। अबू जहल, तुम एक कबीले कुरैश की सरदारी पर राल टपका रहे हो, इस्लाम कबूल करो, अरब व अजम के बादशाह बन जाओगे। एक मुल्क हिंदुस्तान के सल्तनत पर राल टपकाने वाले ये अपनी काबिलियत और सलाहियत के साथ ये ब्राह्मण सारी दुनिया के लोगों पर हुकूमत और सल्तनत कर सकते हैं अगर इस्लाम कबूल कर ले। उनके अंदर जो अक्ल है, जो शऊर है, जो मेहनत और मशक्कत का जज्बा है, जो मकसद की धुन है, ये सारी चीजों के साथ अगर इस्लाम आ जाए और वो कुरान को अपने लिए गाइडबुक बना ले
और वो सनातन धर्म से ऊपर उठकर इस्लाम कबूल करके अप टू डेट हो जाए और वेदों से आगे बढ़कर कुरान को कबूल कर ले और दीन इस्लाम को अपना ले तो मुल्क हिंदुस्तान नहीं सारा जहान इनका इस्तकबाल करेगा। इसलिए कि वो खूबियाँ जो यहूदियों के अंदर है वही उनकी नस्ल ब्राह्मणों के अंदर भी है। वो सारी क़ियादत की सलाहियतें जो एक क़ियादत करने वाली कौम के अंदर होनी चाहिए वो उनके अंदर है, लेकिन उनकी होशियारी इस्लाम के बग़ैर मक्कारी में तब्दील हो गई है। उनके अक्ल व शऊर इस्लाम के बग़ैर उन्हें सरकशी और तुग़यानी में मुब्तला कर रही है। उन्हें चाहिए कि तौबा करे, ईमान ले आए, नेक अमाल करे, फिर रब्बे ज़ुल जलाल से उम्मीद करे कि वो यहाँ और वहाँ दोनों जहाँ में कामयाब बामुराद करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको सही समझ अता फरमाए। सूरतुल क़सस जिसकी आयात हमारे लिए नहायत अहम तरीन पैगाम रखती है, इस पैगाम को इख्तियार करने की, अपनाने की, हमें भी अपने दर्जे में, अपने लेवल पर अल्लाह की नाफरमानियों से डर कर दुनिया के चंद रोज़ा मफादात की खातिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी से डर जाना, चंद मफादात को अपनाने के लिए अल्लाह के हुक्म को छोड़ देने से डर जाना, ये कुरान करीम की इन आयात का मुतालबा है। ताजिर को चाहिए कि वो चंद रुपये की खातिर झूठ को इख्तियार ना करे। मुलाजिमिन को चाहिए कि वो चार पैसे के लिए अपने मुलाजमत में बेईमानी ना करे। और मालिक और जिम्मेदार को चाहिए कि वो चंद पैसे की खातिर अपने नौकर पर जुल्म ना करे। दुनिया के अंदर अमन और सलामती के लिए ज़रूरी है कि रब्बे ज़ुलजलाल के सामने खड़े होने का ध्यान और इस्तेज़ार रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको सही समझ अता फ़रमाएँ, सही फ़हम अता फ़रमाएँ, सूरतुल क़सस से मिलने वाली इन तालीमात को अपनाने की, इसे अपना कर दुनिया और आखिरत की कामयाबी और सुरखरुइयाँ हासिल करने की हम सबको हिम्मत और तौफीक अता फ़रमाएँ। سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। اسی طرح دینی علمی اصلاحی اور تاریخی دروس و بیانات سے استفادے کے لیے آپ کے اس چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں। یہ نغمہ ساز تم کو بول